हेलो दोस्तों, मैं राम आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल राम इलेक्ट्रॉनिक रायपुर पे। दोस्तों आज हमारे पास आहूजा के एम्पलीफायर है जिसमें फॉल्ट है नो साउंड का। इसमें पैनल ऑन है, वोल्टेज भी हमें मिल रहा है। इसमें ट्रांजिस्टर 3773 लगा है। मैं आप लोगों को इसे सप्लाई देकर दिखाता हूँ। पैनल ऑन है लेकिन कोई साउंड नहीं आ रहा है। मैंने इसका स्पीकर पे कनेक्शन किया हूँ। 15 इंच मेरे पास चेक बॉक्स है, उस पे लगाया हूँ उसका कनेक्शन को। हम इसके वोल्टेज को चेक करते हैं। हमारा 3773 ट्रांजिस्टर है, उसके कलेक्टर पे हमें 22-21 वोल्ट इसमें मिलना चाहिए। एम्पलीफायर के हिसाब से 60 से 40 वाट कुछ लगभग एम्पलीफायर है। और हमें बेस में हाफ वोल्ट के लगभग वोल्टेज आना चाहिए। और इमीटर को ग्राउंड से चेक करें कहीं ओपन तो नहीं है। हमारा बेस पे कोई वोल्टेज नहीं है, जीरो है। और कलेक्टर पे हमारा भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। हम लोग डीसी फ्यूज है उसमें चेक करते हैं। डीसी फ्यूज पे आ रहा है हमारा वोल्टेज, बट वोल्टेज पास नहीं कर पा रहा है दोस्तों। डीसी फ्यूज हमारा ओपन है दोस्तों, इसलिए वोल्टेज ट्रांजिस्टर पे नहीं मिल पा रहा है। और जो रेगुलेटर लगा हुआ है 7805 उसमें हमारा वोल्टेज आ रहा है 12 वोल्ट और 5 वोल्ट आउट कर रहा है। इसमें ड्राइवर साइड 3855 ट्रांजिस्टर का यूज़ किया है दोस्तों। फ्यूज ओपन है तो फिर फ्यूज हम डाल कर देखते हैं। और मैंने डाल लिया हूँ फ्यूज और चेक करते हैं। एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। एम्पलीफायर ऑन करने पर दोस्तों हमारा सीरीज बल्ब जो है वो ग्लो कर रहा है, जो कि नहीं करना चाहिए। तो हमें शॉर्टिंग के लिए चेक करना होगा दोस्तों। 3773 ट्रांजिस्टर है उस पर कि कौन सा साइड का ट्रांजिस्टर ख़राब है या दोनों ट्रांजिस्टर ख़राब है। आगे चेक करते हैं, उसके बाद देखते हैं कौन सा ट्रांजिस्टर ख़राब है। दोस्तों हमें सभी चीज़ों को ध्यान रखना होगा कि 3773 ट्रांजिस्टर ख़राब है या कोई और ट्रांजिस्टर लगा है, जैसे 3055 ड्राइवर बोर्ड में यूज़ किया है वो शॉर्ट है। हमें एक एक चीज़ को बारीकी से ध्यान देना होगा दोस्तों। चेक करते समय 3773 ट्रांजिस्टर है, उसके 2 वायर को हम ओपन करेंगे, उसके बाद चेक करेंगे। 3773 ट्रांजिस्टर के पूरे बॉडी कलेक्टर होता है और बेस और इमीटर, जो बेस मल्टीमीटर का प्रॉप रखने से कलेक्टर और इमीटर पर वैल्यू से होगा दोस्तों। और वैल्यू लगभग वो 400 से 500 के बीच होगा दोस्तों उसमें वैल्यू डिजिटल मल्टीमीटर पे। और उससे 250 या 100 नंबर अगर आ रहा है तो फिर हमारा 3773 है वो शॉर्ट है। ऐसे में हमें उसको चेंज करना पड़ता है। हमारा इस साइड का ट्रांजिस्टर तो ठीक है दोस्तों। और जो दूसरी साइड का ट्रांजिस्टर है आप देख सकते हैं, उसमें हमें बेस से कलेक्टर जिसकी वैल्यू लगभग 100 आ रहा है, जो कि ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने का संकेत दे रहा है। और मैंने एक न्यू वाला ट्रांजिस्टर और जो पुराना वाला ट्रांजिस्टर दोनों को आपको दिखा रहा हूँ। इसमें वैल्यू भी आप देख लेना किस प्रकार से शो होता है दोनों पे। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को
सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन बटन को प्रेस करें दोस्तों, क्योंकि मेरे पास सभी प्रकार की LED, CRT TV, स्पीकर, एम्पलीफायर आदि चीज़ें आते हैं दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक पे। उसको रिपेयर करता हूँ और आपको अच्छी जानकारी मिलेगी, क्योंकि मैं आप लोगों को बारीक से बारीक जानकारी देने की कोशिश करूँगा। और आप इस ट्रांजिस्टर को मैं फिट करता हूँ एम्पलीफायर पे। उसके बाद आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट की वीडियो क्या स्थिति है अपनी वीडियो एम्पलीफायर की। दोस्तों मैंने 3773 ट्रांजिस्टर को इंस्टॉल कर लिया हूँ और हम इसे सप्लाई देते हैं। हमारे एम्पलीफायर तो ऑन हो गया है और देखते हैं इसमें साउंड कैसा आ रहा है। साउंड में थोड़ी सी दिक्कत लग रही है। सुन सकते हो, लेकिन मुझे टोन कंट्रोलर पे थोड़ा डाउट हो रहा है। तो मैं इसके टोन कंट्रोलर को चेंज कर लेता हूँ और मैंने पैनल के जो LR आउट से उसके साथ जेंडे निकलता है उसे ग्राउंड नहीं किया हूँ, उसको ग्राउंड कर लेता हूँ। मैंने कर लिया हूँ ग्राउंड और टोन कंट्रोल को चेंज। आप साउंड को अनुभव ले सकते हैं कैसा आ रहा है। उसके बाद हम आप मीटर से वोल्टेज चेक करते हैं कि 3773 ट्रांजिस्टर पे कितना वोल्टेज आ रहा है। बेस पे हमें हाफ वोल्ट की करीब मिलेगा, 0.66 या फिर 54 ऐसा कुछ। और कलेक्टर पे हमें 21-22 वोल्ट के करीब मिलेगा दोस्तों। और बेस पे हमें वोल्टेज नहीं आ रहा है, तो फिर हम ड्राइवर बोर्ड पे 3055 ट्रांजिस्टर जो लगा होता है उसको ओपन के लिए चेक करेंगे, शॉर्ट के लिए चेक करेंगे, और उससे लगा हुआ रेजिस्टेंस उसको भी ओपन के लिए चेक करेंगे, क्योंकि रेजिस्टेंस शॉर्ट नहीं होता तो सिर्फ वहाँ ओपन होता है। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए SR इलेक्ट्रॉनिक रायपुर को सब्सक्राइब करें। और अब मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो पे, जो कि LED TV पे होगा। और LED TV के मेरे पास लगभग 3 से 4 वीडियो मेरे पास अवेलेबल है, जो कि LG का है, एक क्राउन है। LG पे हमने उसमें कंप्लीट बोर्ड चेंज किया हूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।